कि मेरे सूरज आ मेरे जिस्म पे अपना साया कर, बड़ी तेज हवा है, सर्दी आज गजब की है। और बिल्कुल सूरज की तरह ही गरम एक चीज़ है हमारे आयुर्वेद के अंदर, और हम वैसे भी यूज़ करते हैं अपनी रसोई के अंदर भी, वो है सौंठ। आप सौंठ खाना शुरू कर दें, आपका हाजमा जो है दुरुस्त हो जाएगा। किसी भी तरह की समस्या डाइजेशन को लेकर के है, वो ठीक हो जाएगी। करना क्या है, करीबन 2 से 3 ग्राम सौंठ का पाउडर पानी में घोलकर खाने के साथ पी लें। वाह!